हाय गाइस, वेलकम है आप सबका इंडियन फार्मेसी नॉलेज चैनल पर। और आज मैं रिव्यू लेके आया हूँ बेनाड्रिल सिरप का। बेनाड्रिल सिरप जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी की मैन्युफैक्चरिंग है और इसकी 50 ml की बोतल का प्राइस 72 रुपीज़ है और ये आपको इजीली किसी भी फार्मेसी स्टोर पर मिल सकती है। अब जानते हैं कि ये जूस किस लिए की जाती है। बेनाड्रिल सिरप जूस की जाती है सर्दी, खांसी और गले की खराश ठीक करने के लिए। अब जानते हैं कि इसके क्या साइड इफ़ेक्ट्स हैं। सबसे पहले आपको वीकनेस पड़ सकती है, आपको नींद आ सकती है और या कॉमन एलर्जी हो सकती है। अब जानते हैं कि इसकी डोसेज कैसे लेनी है। 2 साल के नीचे के बच्चे को ये मेडिसिन नहीं देनी है। 2 से 5 साल के बीच के बच्चे को 2.5 ml सिरप देना है। 12 साल के ऊपर के बच्चों को 10 ml सिरप देना है और पूरे दिन में 2 या 3 बार सिरप कंज्यूम करना है। अगर ज़्यादा खांसी है तो 3 बार, नहीं तो 2 बार भी काफ़ी है और कंज्यूम खाना खाने के बाद ही कीजिएगा। अब जानते हैं डाइट और लाइफस्टाइल के बारे में कि किन चीज़ों का ध्यान रखना है हमने सर्दी और जुकाम में। सबसे पहले ऑयली फूड मत खाइएगा, पानी नॉर्मल टेम्परेचर का पीजिएगा और हो सकेगा तो गुनगुना पानी पीजिएगा। तो गाइस, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कीजिएगा। थैंक यू।